हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही काम आने वाली और यूज़फुल चीज़ लेकर आई हूँ। और रेमेडी बहुत ही अच्छी है, आपको बहुत हेल्प करेगी, आपके बालों की ग्रोथ बढ़ाएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। और जब भी मेरे हेयर फॉल बढ़ जाते हैं या मुझे ऐसा लगता है कि मेरा बाल झड़ने लगा है, तो मैं ये रेमेडी ट्राई करती हूँ और बार बार करती हूँ और इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा मिला है। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबको भी ये रेमेडी बता देती हूँ, तो इसलिए मैंने ये रेमेडी बनाने का, मैं तो बनाती हूँ मगर इसका मैंने सोचा कि इसका वीडियो बना दूँ और आपको भी इस रेमेडी से बहुत ही हेल्प मिलेगी। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप देखिए कि मैं कैसे रेमेडी बनाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हम लेंगे ऑनियन, जो कि ये वाला ऑनियन है। ये हमें रेड ऑनियन लेना है, वाइट नहीं लेना है। और इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करेंगे, इससे बड़े बड़े लेने हैं और आप अपने बालों के लेंथ के हिसाब से ले सकते हैं। और हमें कैसे बनाना है और कैसे बालों में लगाना है, ये सब मैं आपको आगे बताऊंगी। तो प्लीज़ वीडियो को कट किए बिना पूरा देखिए, तो आपको इस रेमेडी का यूज़ पता चलेगा। और रियली गाइस, ये बहुत ही वर्क करता है मेरे लिए, तो आप भी इसे ट्राई कर सकते हो। डालना है और ये प्लांट्स का हमें लेना है। सबसे पहले हम ये ऑनियन लेंगे, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो इसी में हम अब ये ध्यान रखिए कि सबसे आप कोई भी रेमेडी बना रहे हो तो अपने हैंड को वॉश कर लें। हैंड वॉश करने के बाद ही कुछ भी बनाएं। इसमें अब कुछ भी नहीं डालना है, बस ये एलोवेरा जेल और ऑनियन चाहिए। अब हम इसको मिक्सचर में ग्राइंड करेंगे और उसके बाद मिक्सचर में इसको ग्राइंड करने के बाद ये एकदम स्मूथ सा बाल में लगाने वाला पेस्ट बन जाएगा। कॉटन लेके इसको ऐसे करके ऐसे टैप करना है और फिर पूरे सर पे ऐसे टैप करके लगा देंगे। और लगाने के बाद हम इसको मसाज करेंगे। मसाज करने के बाद हम इसको 1 घंटा रखेंगे और 1 घंटा रखने के बाद हम अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर देंगे। तो आपके बाल पूरे अच्छे हो जाएंगे, हेयर फॉल कंट्रोल में आ जाएगा। और इसके पहले भी मैंने हेयर फॉल कंट्रोल के लिए ऑयल बनाया है, इसका वीडियो आप चेक कर सकते हैं मेरे चैनल में। और मैंने बहुत सारे वीडियो ब्यूटीज़ के हेल्थ से रिलेटेड वो सब मैंने अपने चैनल में डाले हैं, तो आप उसको जरूर देख लीजिए। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है और आपको रियली लगता है कि ये रेमेडी बहुत ही यूज़फुल है, रिजल्ट देती है, तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। इसलिए आपको बहुत ही हेयर फॉल कंट्रोल करने में, आपके बाल बड़ी करेगा, घने बनाएगा और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। और इसको ऐसे ही फ्रेश लगाना है, बना के नहीं रखना है, इसको ऐसे ही बनाकर आप फ्रेश का फ्रेश लगा दीजिए और 1 घंटे रखिए और मसाज कीजिए और 1 घंटे के बाद इसको वॉश कर दीजिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल में जाइए, वहाँ पर बहुत अच्छे सारे वीडियो बनाए हैं अच्छे, तो वहाँ पर देख लीजिए। आपको जो भी अच्छा लगता है तो आप वहाँ पर देख सकते हैं। आपको बहुत ही यूज़फुल और काम आने वाली चीज़ें मैंने बनाई हैं, तो आप चैनल में एक बार चेक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।